अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, बल्कि आज मैं आपके साथ एक रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि सर्दियों के मौसम में बच्चों के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है, बहुत इफ़ेक्टिव है। 100% रिज़ल्ट आता है, इसके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है ये। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेमेडी को, बेस्ट है ये। मैं 3 साल से अपने बच्चों के साथ इसको यूज़ कर रही हूँ। बनाने का तरीका बहुत सिंपल है। 1 गिलास भर के ले लें पानी, उसके साथ आप ले लें 1/4 टीस्पून ले लें आप शुगर। इसकी जगह आप गुड़ या फिर हनी भी यूज़ कर सकते हैं। एक ले लें आप बड़ी इलायची, जो कि गर्म मसाले में होती है। ये ज़्यादा बड़ी है इसलिए मैंने एक ली, अगर आपके पास थोड़ी छोटी साइज़ की है तो 2 ले लें। चाय की पत्ती ले लें 1/4 टीस्पून। अब आप किसी भी बर्तन में उसको गर्म करें और डाल दें 1 गिलास पानी। पानी जैसे ही हमारा हल्का सा होगा गर्म, तो इसके अंदर हम डाल देंगे हमारी बड़ी इलायची। बड़ी इलायची को हमें साबुत नहीं डालना, इसको खोल के डालना है इस तरह से, और इसके बीज के साथ हमें छिलका भी ऐड कर देना है। और फिर उसको हमें ढक के पकाना है तब तक जब तक कि हमारा 1 गिलास पानी रिड्यूस होकर 1/4 गिलास में आ जाए। इसको हमें पकाना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए पानी हमारा रिड्यूस हो गया है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चाय की पत्ती। चाय की पत्ती ऐड कर लेने के बाद इसको हल्का सा मिक्स करें और दोबारा ढक के 30 टू 40 सेकेंड्स के लिए दोबारा इसको पकने के लिए छोड़ दें। और ये जब बस 30 टू 40 सेकेंड्स में ही रेडी हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, देखिए रेडी हो चुका है। इसके बाद आप इसमें ऐड करें यहाँ पर चीनी या फिर गुड़ या फिर हनी, जो भी आपको ऐड करना है उसको ऐड कीजिए। इस तरह से मिक्स कीजिए। अगर आप चाहें तो ये स्किप भी कर सकते हैं, चीनी, गुड़ या फिर हनी, क्योंकि ये सिर्फ एक टेस्ट के लिए कि बच्चों को थोड़ा सा मीठा टेस्ट मिले। वैसे इसका अपना टेस्ट भी मीठा होता है, ये कड़वा बिल्कुल नहीं होता। ये बस रेडी हो गया है। छान के आप यूज़ कर लें, इसको ठंडा कर लें और नीम गर्म या अपने बच्चों को रात को सोने से पहले ये दें। बहुत अच्छा है ये, बड़े भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बड़े अगर इसको पीना है तो सारा का सारा 1/4 गिलास पी लें। बाकी आप 3 मंथ से लेकर 6 मंथ के बच्चे को 1 ऑंस दें, और 6 मंथ से लेकर 1 ईयर के बच्चे को आप 2 टेबल स्पून। 1 ईयर से बड़े बच्चे को हम 3 टेबल स्पून दे सकते हैं। इस तरह से जिस तरह से बच्चा बड़ा होता रहे, आप उसके साथ ही इसकी क्वांटिटी 1 टेबल स्पून के हिसाब से बढ़ाते रहिए। एडल्ट्स के लिए ये पूरा का पूरा है। इंशाल्लाह आपको रेमेडी बहुत पसंद आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। रेमेडीज़ और रेसिपीज़ के लिए दुआ में याद रखिएगा।